जब तुम चिकन मटन कुछ भी खा रहे हो तो उसका असर एक एक आदमी पे पड़ रहा है। ये तुम्हारा व्यक्तिगत मसला, प्राइवेट या पर्सनल मैटर नहीं है। 70% खेती इसलिए होती है ताकि मवेशियों को अन्न खिलाया जा सके। और उनको अन्न क्यों खिलाया जा रहा है? ताकि वो फिर आपको पहले दूध दें और फिर उनका मांस आप खाओ। और वो सब जानवर जबरदस्ती पैदा किए जा रहे हैं ताकि आपकी खाने की हवस पूरी होती रहे। तुम जो मांस खा रहे हो उसके लिए जंगल कट रहा है, और जब जंगल कट रहा है तो जंगल में जो प्रजातियां रहती थी ना, विलुप्त हो रही हैं। किसी प्रजाति को खत्म कर देने का यही तरीका नहीं होता कि उसको खा जाओ या गोली मार दो। तुम उसका घर काट दो, वो मर जाएगा। वो रहेगा कहाँ? वो मर जाएगा। बस तुम उसका जंगल काट दो, वो प्रजाति विलुप्त हो जाएगी। पिछले 40 साल में हमने उतनी प्रजातियां खत्म कर डाली जितनी पिछले 40 लाख साल में नहीं खत्म हुई थी। ये कौन समझाए इन 17-18 साल वालों को जो बोलते हैं माय लाइफ माय चॉइस, मैं कुछ भी खाऊं, मैं बियर पीता हूं, मैं चिकन खाता हूं, मेरी मर्जी।